Hello friends, today we'll be talking about the least number of books or resources which are required to crack NEET. I'll also tell you the books required for AIIMS as well. Hello guys, I'm Nishita Purohit and I'm a second year student currently at AIIMS New Delhi, and I had secured AIR 1 in AIIMS 2017 and AIR 11 in NEET 2017. I cracked both these exams in the very first attempt. So I'll quickly tell you about Unacademy Plus. The features that I personally like are quizzes and tests. These quizzes and tests are designed for you in a specific pattern similar to those of AIIMS and NEET, and that will actually help you in a, you know, it will give you a direction to practice your questions in. And also there are doubt clearing sessions, and these doubt clearing sessions have an advantage that these doubt clearing sessions actually have a one-on-one interaction. And as it is one-on-one interaction, so there are, you know, you'll have you have been given special attention, which generally is lacking today. And then also there are some live classes happening. And if you miss these classes, no worries, you can actually download the videos. The good thing is that there is a scope for personalized learning. How come? Because you can actually download videos and you can play and pause them according to your own pace and speed. And also there are many educators on this app, and so everyone has their own style of, you know, teaching, and also their own pace. So whichever educator you feel that, you know, matches your pattern of teaching as well as the pace, then you can, you know, select them and watch only their videos. Now, what are the steps? Firstly, you need to download the Unacademy Learning app. After installing this Unacademy Learning app, you need to select a suitable course. And in our case, it will be for NEET and AIIMS. And you need to press on the button Get Subscription. After that, you'll get a one-year course for around 25,000. But guys, if you use my referral code, which is NISH, you'll get a 10% discount, and you'll get the subscription for 22,500 only. Also, if you're currently in 10th, I would recommend you that, you know, you take the 2-year program, because it's better to start early and, you know, continue till the exam. And this 2-year program is for 40,000. But again, if you use my referral code, which is NISH, then you will get it for around 36,000 only. And even I'm going to take courses on Unacademy Plus. So guys, please, please, please subscribe to it. Starting with, what are the books that are required for each of these three subjects? We start with biology. As you all know, this is the NCERT. And you might have also heard it a lot of times that NCERT is the Bible for biology for these 2 years. You need to read this book religiously. But I'll tell you one more thing. People tell you that almost around 70 to 80% of the questions of biology are straight away from this book. And others are also from this book indirectly, that you need to draw some inferences and then solve the question. But now I would like to ask you that if everyone knows that around 80% of the paper comes from these books, then why doesn't everyone get to secure a good position in the exams? So where the difference lies in is in how to study this book. Like, honestly, if you read this book, you will feel that there is nothing special about this book. It's a very simple book. You can finish it as storybooks before going to bed. Okay, it is that simple to understand. Okay, like just read the lines and okay, you get it. But I'll honestly tell you one thing, that even 1 month before the exam, jab main isko aakhri baar matlab acche se revise kar rahi thi, meko around 2-3 chapters mein kuch naye lines ka matlab tab jaake samajh aaya. So that's the difference, guys. If you read this book, you need to read it religiously. You need to understand, try to understand each and every line written in this book. Main apna experience batati hu. Jaise शुरू-शुरू के टाइम पे 11th स्टैंडर्ड में मैं एनसीईआरटी को ऐसे ही पढ़ लेती थी. मतलब ये हर कोई करता है, ऑब्वियस सी बात है. जब आप पढ़ना स्टार्ट करते हो तो आप पढ़ते हो तो आपको लगता है हाँ, ये तो पढ़ लिया, ये तो हमारे मतलब वीडियोस में भी ये सब कवर हो गया था, ये सेम ही चीज़ें पढ़ा रहे हैं मतलब एनसीईआरटी में भी. सो यू डोंट एक्चुअली फोकस ऑन द लाइन्स.
बट फिर टेस्ट में क्या होता है, एनसीईआरटी की लाइन से या तो असर्शन रीज़न आ जाता है या तो फिर वो ऐसे एमसीक्यूज़ लाइन से उठा लेते हैं कि आपको जब आप एनसीईआरटी पढ़ रहे थे तब तो आपको वो लाइन सही लग रही थी, बट जब पेपर में जाके वो सेम क्वेश्चन आया तब आपको लग रहा है, तब आप वो लाइन एक्चुअली और सोचने लगते हो, फिर आपको लगता है यार ये लाइन तो शायद गलत लग रही क्योंकि इसके एक दो एक्सेप्शंस हैं, बट देन यू फॉरगेट कि ये सेम लाइन एनसीईआरटी में थी और आपने तब इस लाइन को डाउट नहीं करा था, ठीक है। तो एक्चुअली ये प्रॉब्लम है हमारी कि हमें एक्चुअली जो आंसर सही है कि गलत, ये जो है ये एक्चुअल जो नॉलेज है उसके बेसिस पे नहीं होता है, एंड जो बुक्स में रिकमेंडेशंस होती है उस बेसिस पे होता है। दैट्स वाई इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू फॉलो दीज बुक्स लाइन टू लाइन, ठीक है। जब तुम इन बुक्स को पढ़ रहे हो, स्टडी देम एज यू आर स्टडिंग अ बाइबल, और बोलते हैं ना गीता कि इनको समझने में मतलब बहुत टाइम लगता है, एक एक लाइन पढ़ पढ़ के उनका इन्फरेंस ड्रॉ करना पड़ता है, तो ये बुक भी सिमिलर ही है इसीलिए। तो इसे एक एक जब लाइन पढ़ोगे तो पूरा उसके बारे में सोच लो कि अगर ये मैं पहली बार पढ़ती हूँ ये लाइन तो इसमें मेरे को क्या डाउट्स लगते हैं, बट फिर भी ये लाइन जो है ये एनसीईआरटी में दी है मतलब ये सही है, मतलब मेरे को सही माननी है। तो ऐसे करके जो है इसकी एक एक लाइन पढ़नी है तुमको, जब इसको पढ़ोगे तो साथ साथ में जो है वो अगर एम्स के लिए आप इंटरेस्टेड हो देने के लिए तो यू कैन मार्क असर्शन एंड रीजंस अगर आपको कंसेक्यूटिव लाइंस में मिल रहे हैं, तो बाकी एनसीईआरटी के लिए तो आपको पूरी बुक पढ़नी ही है। स्टार्टिंग विथ कि अब इसके प्रैक्टिस के लिए क्या करें, ऑनेस्टली मैंने बहुत ज़्यादा बुक्स बायोलॉजी के लिए करी नहीं है। दो टाइप के लोग होते हैं, सबका अलग स्टाइल होता है। कुछ लोग ये कहते हैं कि हम बार बार पढ़ के याद कर लेंगे, कुछ लोगों का ये स्टाइल होता है कि बार बार जो है वो क्वेश्चन सॉल्व करने से जो है उनको वो एक पॉइंट याद रहेगा, तो अपने अपने स्टाइल से करना है। जैसे मैंने एक्स्ट्रा क्वेश्चंस के लिए बुक्स नहीं करी थी, मैंने ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर सॉल्व करे थे नीट के, एम्स के, अलग अलग जो मेडिकल एग्ज़ाम स्टेट्स के वगैरह होते हैं, इन सबको मैंने जो है वो सॉल्व करा था, तो ये तो करने ही है, दिस इज़ अ मस्ट। ठीक है, ये वाले जो है ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो है ये तो करना ही है, बट जो एक्स्ट्रा बुक्स है ये मैंने नहीं करी है पर्सनली, बट काफ़ी लोग जो है वो पूछते हैं कि हम कौन सी बुक रेफ़र करें, क्योंकि हमें जो है वो याद तभी होता है जब हम क्वेश्चन जो है वो प्रैक्टिस करते रहते हैं। तो अगर ये स्टाइल है आपका पढ़ने का कि आपको क्वेश्चंस चाहिए, तो ये जो दो बुक्स है, ये जो दिनेश है और ये जो MTG की NCERT बेस्ड क्वेश्चंस है, मतलब मैंने इनको थोड़ा देखा है इसलिए मैं आपको ये जो है ये बता पा रही हूँ, तो इनमें जो है वो एक एक चैप्टर पे है ना 200-200 क्वेश्चंस होते हैं। और जैसे आप इस दिनेश में एनिमल डाइवर्सिटी में अगर जाते हो तो एक एक फाइलम पे जो है आपको मिनिमम 100 क्वेश्चन मिलेंगे। तो इसे मैंने आपको जो है इस बुक का फ़ायदा भी बता दिया और मैं आपको डिसएडवांटेज भी साथ में ही बता देती हूँ। फ़ायदा ये है कि आपको बहुत सारे क्वेश्चंस जो है वो एक ही जगह पे इसमें मिल जाएंगे, ठीक है। तो अगर आपका वो आपको रिवाइज करना है पूरा पूरा चैप्टर तो यू कैन डू इट विद द हेल्प ऑफ सॉल्विंग दीज क्वेश्चंस, बट अगर आप बस क्वेश्चन सॉल्विंग और अगर आपको नए फैक्ट्स चाहिए और इसलिए आप ये बुक सॉल्व कर रहे हो तो इससे आपको फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है। सो बी क्लियर कि तुम बुक्स क्यों कौन से सॉल्व कर रहे हो। MTG NCERT जो बेस क्वेश्चंस है ऑब्जेक्टिव NCERT एट योर फिंगर टिप्स, तो ये जो है इसमें MTG जो है वो NCERT के तो क्वेश्चंस डालता ही है, बट इसके एडिशन में इट ऑल्सो आस्क सम क्वेश्चंस विच आर इम्पॉर्टेंट टू नो, मतलब जो कभी सभी किसी और एग्जाम्स में आए हुए हैं और ऐसे क्वेश्चन जो है वो भी इस बुक में मिल जाते हैं। तो यू कैन चूज़ विच एवर बुक यू वॉन्ट टू चूज़। इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन पर चैप्टर जो है वो ज़्यादा और वो एक एक चीज़ पर बहुत ज़्यादा होंगे। MTG की जो NCERT बेस्ड है दैट इज़ एक्चुअली NCERT बेस्ड, काफ़ी NCERT से लाइन्स उठा के क्वेश्चन पूछे हैं, एंड बाकी जो है वो काफ़ी मस्ट नो वाले जो क्वेश्चन है वो सारी चीज़ हैं। नाउ टॉकिंग अबाउट फिजिक्स, ठीक है, तो फिजिक्स में आई वुड से कि सबसे पहले इसको अलग अलग तरीके से स्ट्रेटेजाइज करा जा सकता है। लाइक इफ़ यू जस्ट वॉन्ट टू स्टडी फिजिक्स थियोरी की बात है अगर, तो बेस्ट चीज़ तो ये है कि अगर तुम्हें समझना है तो तुम मतलब डायरेक्टली एक किसी टीचर से समझो, ठीक है। तो नंबर वन है कि तुम अपने जो है अनअकैडमी प्लस के जो वीडियोज़ हैं वो देख रहे हो, तो इससे क्या होगा, इससे जो है अंडरस्टैंडिंग बनेगी।
एक बार अंडरस्टैंडिंग बन गई तो अंडरस्टैंडिंग बन जाने के बाद आई वुड सजेस्ट यू टू रीड एनसीईआरटी. इसको करना है रीड, ठीक है. अब काफ़ी बार आपने सुना होगा मेरे मुंह से भी कभी, या तो फिर दूसरे लोगों ने भी बोला होगा कि एनसीईआरटी पढ़ना इज़ एसेंशियल फॉर एम्स एंड नॉट फॉर नीट. सबसे पहला मिथ मैं क्लियर करती हूँ कि एनसीईआरटी में ऐसा कुछ बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं है कि आप ये समझो कि एक एग्ज़ाम में ये काम आ रही है, एक में नहीं आ रही है, ठीक है. एनसीईआरटी पढ़नी आपको नीट के लिए भी है, ठीक है. क्योंकि बस ये क्यों बोलते नीट के लिए नहीं पढ़ना, क्योंकि लोगों को लगता है कि नीट में एग्जैक्ट और डायरेक्ट फार्मूले वाले क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो वो डायरेक्टली फार्मूला तुम बता दो, लॉज बता दो, तो उससे लोग सॉल्व कर लेंगे. बट कोई भी एग्ज़ाम हो, उसमें अपीयर करने से पहले ये तो ज़रूरी है कि आप ये जानो कि आपके कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो. क्योंकि मान लो पेपर का पैटर्न एक साल में एक बार अलग से ही चेंज हो गया, और मान लो वैसे क्वेश्चंस नहीं आए, फिर आप क्या करोगे. तो कॉन्सेप्ट्स होने तो फिर भी इम्पॉर्टेंट है इरिस्पेक्टिव ऑफ एनी एग्ज़ाम. तो इसलिए एनसीईआरटी तो पढ़नी ही है नीट के लिए भी, और एम्स के लिए तो मस्ट रीड है. बट अगर नीट में आपको टाइम मान लो नहीं मिलता है, आपने पहले से पढ़ाई नहीं करी, आपको एंड मोमेंट पे बहुत सारा सिलेबस रिवाइज करना है, तो उस केस में आई विल टेल यू कि उस केस में इफ़ यू डोंट हैव इनफ टाइम, तो उस केस में जस्ट गो थ्रू द समरी पॉइंट्स एंड द पॉइंट्स टू पॉन्डर. ये दो चीज़ें देखनी ही है, ठीक है. अगर अभी आप एम्स एस्पायर कर रहे हो तो एम्स के लिए भी आपको ये दो चीज़ें तो बहुत अच्छे से आनी ही चाहिए. उसके अलावा एम्स के लिए आपको जो है वो एनसीईआरटी के टेक्स्ट के अंदर जो ब्लू बॉक्सेस में जो डेटा दिया है, इन्फॉर्मेशन दी, अलग अलग फिनोमिना समझाए हुए हैं इन दी एनसीईआरटी ब्लू बॉक्सेस में, वो आपको एम्स के लिए एडिशनली करना है. जबकि एनसीईआरटी से आपको नीट के लिए समरी एंड पॉइंट्स टू पॉन्डर करना है. बाकी टेक्स्ट बुक पढ़नी है, क्योंकि आपको वैसे भी जो है वो बोर्ड्स देने हैं, ठीक है. तो ये हो गया. तो आपने पहले समझ लिया कंसेप्ट समझने के बाद बहुत ईजी हो जाता है एनसीईआरटी पढ़ना. सीधे आप एनसीईआरटी पढ़ने बैठ जाओगे तो नहीं समझ आती है. तो इससे पहले कंसेप्ट समझ लो, फिर एनसीईआरटी पढ़ो, ठीक है. फिर एनसीईआरटी जब पढ़ोगे, फिर एनसीईआरटी पढ़ने के बाद देन सॉल्व क्वेश्चंस. सॉल्व एनसीईआरटी, देन यू विल सॉल्व एनसीईआरटी. दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. हम ऑफन क्या करते हैं, अलग अलग बुक्स के पीछे पढ़ते हैं और हम अपनी एनसीईआरटी सॉल्व नहीं करते. इसको सबसे पहले सॉल्व करना है, ठीक है. फिर आगे जाते हैं. ये बुक एच सी वर्मा, ये एक बहुत अच्छी बुक है. एंड काफ़ी बार ये होता है कि लोग बोलते हैं कि ये बुक जो है वो बस एम्स के लिए करनी है, बट ऐसा कुछ नहीं है. ये बुक ज़रूरी है, इट इज़ एसेंशियल फॉर नीट ऑल्सो. दिस बुक इज़ एसेंशियल फॉर नीट. बस हाँ, डिफरेंस ये है कि अगर आप एम्स एस्पायर कर रहे हो देन यू विल ओनली स्टडी MCQ 1, MCQ 2 करोगे सॉल्व, ठीक है. उसके अलावा तुम लॉन्ग आंसर्स भी सॉल्व करोगे. बट अगर ऐसा है कि यू आर ओनली एस्पायरिंग फॉर नीट, तो उस केस में क्या करेंगे कि थियोरी तो पढ़ना है. थियोरी करने के बाद यू नीड टू सॉल्व द सॉल्व्ड एग्जांपल्स. सॉल्यूशन मत देख लेना पहले ही, ठीक है. ये आपको मतलब कोई मतलब का नहीं होता सॉल्यूशन पहले ही देख लेना. तो पहले आप थियोरी पढ़ो, ठीक है. एच सी वर्मा की थियोरी पढ़ने के बाद जो सॉल्व एग्जांपल्स है वो सॉल्व करो. ये क्वेश्चंस नहीं करने नीट के लिए. नीट के लिए उसके बदले में ये क्वेश्चन करने हैं.
सॉल्व एग्जाम्पल्स जो दिए हुए होते हैं बुक में, ठीक है. और इसके बाद फिर उसके बाद MCQ 1 और MCQ 2 तो फिर भी करनी है. ये शॉर्ट में जो है वो जल्दी आपके सारे कंसेप्ट जो है वो चेक कर लेते हैं, इसलिए इनको तो करना ही है, ठीक है. आगे बढ़ते हैं. काफ़ी बार ये होता है कि हमने मान लो कर लिए MCQ 1 MCQ 2 सॉल्व एग्जाम्पल्स, वो तो इतने से होते हैं, और मान लो उसके बाद भी हमें लगता है कि हमें हम उतने अच्छे से प्रिपेयर नहीं हुए हैं और हमें और बुक्स की ज़रूरत है, ठीक है. तो उस केस में और क्या सॉल्व कर सकते हैं, ये क्वेश्चन आता है. मैं वो बुक्स बता रही हूँ जो मैंने सॉल्व करी है, जो मुझे पर्सनली अच्छी लगी है, ठीक है. तो फिज़िक्स के लिए आई फील एक्स्ट्रा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के लिए जो सबसे रेलेवेंट और क्लोज टू योर एग्ज़ाम पैटर्न बुक्स है, उसमें एक आती है डीसी पांडे. लेकिन आप ध्यान रखना दो चीज़ें हैं, डीसी पांडे आती है मेडिकल के लिए, एक आती है इंजीनियरिंग के लिए. तो अपने को यही वाली लेनी है, मेडिकल वाली, ठीक है. और जीसी अग्रवाल भी एक अच्छी बुक है, तो ये भी देखना है, ठीक है. ये हो गई. अच्छा, और उसके अलावा एक चीज़ मैं बताना भूल गई कि फिज़िक्स में ये जो आपको दो बुक्स दिख रही है NCERT की, क्लास 12th की Part 2 और क्लास 11th की Part 2, इन चारों बुक्स में से जो ये वाली जो दोनों Part 2s है 11th एंड 12th स्टैंडर्ड की, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कंसेप्ट बिल्डिंग के लिए. और इसीलिए एम्स में जो है वो इन दोनों में ही ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, इन दोनों से. तो इसलिए ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, ये वाले दोनों सब यूनिट्स, ठीक है. ये वाले यूनिट्स पढ़ने बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, बिकॉज ये एम्स में बहुत ज़्यादा आते हैं. और एक तो इनमें कंसेप्ट बहुत ज़्यादा लगता है, और कंसेप्ट तो नीट के लिए भी चाहिए, ठीक है. अब फिज़िक्स के लिए क्या नहीं करनी है, मैंने काफ़ी बार सुना है बच्चे पूछते हैं कि USS नाम की एक बुक है कोई, कि वो करनी है कि नहीं. मैंने वो बुक देखी है USS, उस बुक में जो है वो एक ही टॉपिक में एक ही टाइप का, वन टाइप ऑफ क्वेश्चन में 100 क्वेश्चंस बन जाते हैं अलग वैल्यूज डाल के, विद डिफरेंट वैल्यूज. तो आप ही लोग बताओ, आपके पास 2 साल में आपको पूरा सिलेबस करना है, रिवाइज करना है, क्वेश्चंस करने हैं. अगर आप इस टाइप की बुक में फंस गए, तो इस टाइप मैं बस यही बुक नहीं कह रही, मतलब और भी अगर ऐसी बुक्स है जो आप फॉलो कर रहे हो, तो अगर उस बुक में अगर आप आइडेंटिफाई करो कि एक ही टाइप का एक ही पैटर्न ऑफ क्वेश्चन है, जिसमें बस थोड़ा फॉर्मूला इधर उधर करके, वैल्यूज इधर उधर करके सॉल्व हो रहा है, तो प्लीज़ ऐसे बुक्स में अपना टाइम वेस्ट ना करें, इट्स अ वेस्ट ऑफ टाइम. फिर बात करते हैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की. इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में NCERT लाइक बायो जो है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, ठीक है. तो इसकी भी जो NCERT है वो बहुत अच्छे से रिलीजियसली फॉलो करनी है. और फिर जो है अगर एडिशनल तुमको थोड़े और क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, देन यू कैन सॉल्व दिस बुक नेम्ड VK जायसवाल. मैंने ये वाली बुक सॉल्व करी थी. लाइक अगर जैसे ये है कि अब वही बायो वाली बात है, इसमें भी जैसे अगर तुमको कुछ चीज़ें याद करनी है, तो अगर तुम्हें बार बार पढ़ के ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है, तो यू जस्ट कीप ऑन रीडिंग NCERT. और क्वेश्चंस अगर तुमको करने हैं, तो जस्ट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स करो. बट अगर तुमको लग रहा है कि नहीं, थोड़ा और प्रैक्टिस चाहिए, थोड़ी बुक्स चाहिए, तो यू कैन गो फॉर दिस बुक नेम्ड VK जायसवाल, ठीक है. स्टार्टिंग विद ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में ये पहली जगह जहाँ मैं बोल रही हूँ कि बहुत ही सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस जो है वो है ऑफ द नोट्स ऑफ द लेक्चर जो आप प्लस पे देखते हो. ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है. ये क्यों इम्पोर्टेंट है मैं बताती हूँ. ऑर्गेनिक में आपको पता होगा एक GOC होता है और एक GOC Part 2 होता है, ठीक है. तो इसमें क्या होता है कि जो GOC
पार्ट टू है उसमें इतने सारे रिएक्शन मैकेनिज्म्स दिए हुए होते हैं, ठीक है, तो अपने एनसीईआरटी में भी जो है वो रिएक्शन मैकेनिज्म्स दिए होते हैं, बट काफ़ी और सिमिलर रिएक्शंस होते हैं जिनके थोड़ा अलग मैकेनिज्म होते हैं, तो एग्ज़ाम में जो है वो ये भी पूछ लेते हैं. तो एनसीईआरटी जैसे आपको पढ़नी तो है ही, ठीक है, एनसीईआरटी पढ़ने के अलावा जो है वो एक्स्ट्रा रिएक्शंस इन नोट्स में होती है. तो इसीलिए जो है ये करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इसमें. उसके अलावा आपको एनसीईआरटी तो हर चीज़ की पढ़नी ही है, वो मैं ऑलरेडी बोल चुकी हूँ, बोर्ड्स के लिए भी तो आप पढ़ोगे. स्पेशली एनसीईआरटी से तीन टॉपिक पढ़ने हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए, वो है बायोमोलिक्यूल्स, पॉलीमर्स, और जो थर्ड टॉपिक है वो है केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ. पहले ये होता था कि नीट में जो है वो ये तीन टॉपिक जो है वो थोड़े कम आते थे, इसीलिए बोलते थे ये जो तीन टॉपिक है ये जो एनसीईआरटी से करने हैं अच्छे से, ये जो तीन टॉपिक है ये बस एम्स के लिए पढ़ने होते हैं. बट आजकल ये हो रहा है कि नीट में भी इन टॉपिक से जो है वो क्वेश्चन आ रहे हैं, तो इसीलिए नीट के लिए भी ये पढ़ने हैं. बाकी पहले इनका प्राइम फोकस जो इन पर था वो एम्स के लिए था, बट अब नीट के लिए भी जो है ये पढ़ने हैं, ठीक है, ये तीन टॉपिक्स ये हो गया. बाकी फिर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में क्योंकि आपको अपना नॉलेज अप्लाई करके देखना है कि आप रिएक्शन समझ पा रहे हो, मैकेनिज्म समझ पा रहे हो, कंसेप्ट समझ पा रहे हो और आप क्वेश्चंस एक्चुअली सॉल्व कर पा रहे हो, इसलिए आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस इसमें थोड़ी ज़्यादा करनी पड़ेगी. क्वेश्चन प्रैक्टिस ज़्यादा करने के लिए यू कैन गो फॉर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, जो हर केस में करना ही है. उसके अलावा देयर इज दिस बुक कॉल्ड MS चौहान, इट्स अ वेरी गुड बुक, ये मैंने खुद ने करी थी. इसमें भी वही स्टोरी है, मेडिकल और इंजीनियरिंग दोनों को के लिए आता है, अपने को मेडिकल वाली करनी है, ठीक है. लास्ट में है फिजिकल केमिस्ट्री. फिजिकल केमिस्ट्री के लिए अगेन जो है वो लेक्चर के नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट है. फिजिकल केमिस्ट्री इज़ ऑल्सो सब्जेक्ट लाइक फिजिक्स, तो इसलिए क्या है इसमें कि इसमें कंसेप्ट जानना इम्पॉर्टेंट है. तो कंसेप्ट कैसे समझ आता है कि कोई अपने को ढंग से सिखा दे किस वे में सिखाना चाहिए, तो इसलिए जो है वो इसके लिए नोट्स ऑफ लेक्चर्स करने हैं और रिवाइज भी मोस्टली यही करते रहना है, ठीक है. उसके अलावा एनसीईआरटी पढ़नी है क्योंकि इसमें कुछ चैप्टर्स जो है उनके एनसीईआरटी में जो है वो काफ़ी अच्छी चीज़ें दे रखी है. तो ऐसे तो एम्स के लिए है स्पेशली इसके एनसीईआरटी के कुछ टॉपिक्स, बट अपने को पढ़ने से कोई प्रॉब्लम नहीं होगा नीट के लिए, ठीक है. तो कुछ अच्छा अंडरस्टैंडिंग और कंसेप्ट बनाने के लिए कुछ टॉपिक्स हैं एनसीईआरटी के, वो मैं बता देती हूँ, ठीक है. तो जो आपकी 11th की एनसीईआरटी है उसमें से आपको पढ़ना है थर्मोडायनामिक्स, और थर्मोडायनामिक्स के अलावा आपको पढ़ना है वो स्टेट्स ऑफ मैटर, ठीक है. और जो 12th की एनसीईआरटी है, 12th की एनसीईआरटी से आपको मोस्टली पढ़ना है सरफेस केमिस्ट्री, और जो दूसरी चीज़ आपको पढ़नी है दैट इज योर सॉलिड स्टेट. तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये हमें पढ़नी है एनसीईआरटी से. उसके अलावा बस पढ़नी ही नहीं है एनसीईआरटी को, के जो अंदर क्वेश्चंस होते हैं फिजिकल में दो होते हैं, बाहर भी क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, जो चैप्टर ख़त्म होने के बाद एक्सरसाइजेस में है, और एक इन टेक्स्ट टेक्स्ट के अंदर जहाँ पे कुछ कुछ बॉक्सेस बना के भी क्वेश्चंस होते हैं. तो इसके लिए दोनों क्वेश्चन सॉल्व करने हैं. इंटेक्स और एक्सरसाइजेस दोनों के जो क्वेश्चंस हैं वो सॉल्व करने हैं, और साथ में जो है ये चैप्टर्स तो पढ़ने हैं, ये तो मैंने स्पेशली पढ़ने बोले, बट सॉल्व करोगे तो सारे चैप्टर्स बहुत इम्पॉर्टेंट है. प्लस एडिशनली जो है इक्विलिब्रियम का जो चैप्टर है उसके भी क्वेश्चंस करने हैं अच्छे से. थर्मोडायनामिक्स इन सब के भी क्वेश्चंस आप करोगे ही, बट मैं कह रही हूँ एडिशनली
इक्विलिब्रियम भी बहुत इम्पॉर्टेंट है और इसके जो पीछे के क्वेश्चन है वो करने ज़रूरी है, ठीक है, आयनिक इक्विलिब्रियम के. उसके अलावा अगर आपको लगता है कि आपकी फ़िज़िकल केमिस्ट्री जो है वो तो इतना काफ़ी है ऐसे, पर अगर आपको लगता है कि आपको और प्रैक्टिस चाहिए, आपकी फ़िज़िकल केमिस्ट्री थोड़ी वीक है, तो बेस्ट है आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लो, उससे समझ आ जाएगा. क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं अगर आपको, तो एक ये बुक है एन अवस्थी करके, ये मुझे अच्छी लगी थी, बट इसके साथ प्रॉब्लम क्या है कि इसमें कुछ तो हाई लेवल क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है. वो कुछ ज़्यादा ही हाई लेवल है. अब दिक्कत ये है कि ये आप मतलब सेग्रीगेट नहीं कर पाओगे कि आपके लेवल का क्वेश्चन है कि नहीं. तो अगर आपके पास मतलब आपके कोई सीनियर वीनर हो आजू बाजू, या तो फिर कोई आईटी का दोस्त हो आपका, तो आप उससे पूछ सकते हो ये उनके टाइप के क्वेश्चंस है कि नहीं. उसके अलावा एन अवस्थी में जो है वो क्वेश्चंस तो बहुत सारे हैं, नंबर तो बहुत सारे हैं, और पूरी बुक तो सॉल्व नहीं करनी है, नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस जो है वो इसमें बहुत ज़्यादा है. तो इसीलिए जो चैप्टर आपका वीक हो ना, बस उसी के लिए ये बुक रेफ़र करना. सारे सारे चैप्टर्स इसको सॉल्व मत करने लग जाना. जिसमें आपको लगता है आपको ज़रूरत है थोड़े और लेवल ऑफ़ क्वेश्चंस चाहिए अच्छे, तो उसके लिए आप ये जो बुक है वो कर सकते हैं. बाकी सबके लिए देखने की ज़रूरत नहीं है, उतना टाइम नहीं है अपने पास. सो गाइज, मैंने आपको बता दिया है कि कौन सी जो बुक्स है वो बस सॉल्व करके आप अच्छे से जो है नीट क्रैक ही नहीं कर सकते हो, आप अच्छी रैंक भी ला सकते हो. तो और मैंने ये भी बता दिया है साथ में कि एम्स के लिए आप एडिशनली कौन सी बुक सॉल्व कर सकते हो और क्या कर सकते हो. सो आई होप यू गाइज यू नो स्टडी वेल, डू वेल इन योर टेस्ट्स, और साथ में ये बुक्स को रिवाइज करो, इनमें से क्वेश्चंस प्रैक्टिस करो, और एकदम मतलब अच्छे से पढ़ो और पूरी मेहनत करो कि अपने जितने भी तुम आपको रिसोर्सेस मिल रहे हैं आप उनको उनके लिए ग्रेटफुल हो एंड यू यूटिलाइज देम मतलब मैक्सिमली, और अपना आप सबका सिलेक्शन जो है वो हो जाए, बस यही चाहते हैं हम. एंड ऑल द बेस्ट.